नमस्कार, योजना की रसोई में आपका स्वागत है। आजकल कोविड-19 कोरोना वायरस का कहर सभी पे बहुत ज़्यादा छाया हुआ है और ऐसे में मैं आपको यही कहूँगी कि आप लोग हमेशा घर का ही खाना खाएं, बाहर का कोशिश ना करें खाने की। वैसे भी सभी रेस्टोरेंट्स वगैरह सभी बंद हैं और नवरात्रि भी आ रहे हैं, तो अच्छा है आपका व्रत होगा और आप घर का ही खाना खाएं। तो नवरात्रों के लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साबूदाना वड़ा। ये मैंने एक कटोरी साबूदाना लिया है जिसको कि करीब 3 घंटे पानी में भिगो के रखा था और ये अब देखिए बिल्कुल खिला खिला हो गया है। और ये मैंने 4 आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं जिनको कि मैंने मैश कर लिया है। ये थोड़ा सा हरा धनिया है बारीक कटा हुआ। ये मूंगफली है जिसको कि मैंने पीस के इसका चूरा बना लिया है। काली मिर्च पाउडर, 2 हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा जो कि मैंने कद्दूकस कर दिया है और नींबू का रस, और ये है सेंधा नमक। सभी चीज़ें हम इसमें मिलाएंगे और एक अच्छा सी बाइंडिंग देके फिर इनके वड़े बनाएंगे। तो ये हमारे आलू हैं, इन आलू में मैं पहले ये साबूदाना डाल देती हूँ। फिर इसमें ये काली मिर्च पाउडर डाल देते हैं, मूंगफली का चूरा डाल देते हैं, हरी मिर्च, अदरक, नींबू का रस, नमक और ये लास्ट में हरा धनिया। अब इन सबको अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसे मैं अच्छी तरह से मिला रही हूँ और मिला के एक अच्छा सा डो तैयार करेंगे। हाथों में हल्का सा ऑयल लगा लिया है। अब मैं थोड़ा सा ये तोड़ के और हाथों से इसको गोल करके और थोड़ा सा चपटा करके वड़े का शेप दे दूँगी। देखिए जैसे मैंने ये थोड़े से बना के रखे हैं, इसी तरह से सारे बना। देखिए हमारे इतने मटेरियल से करीब 15-16 साबूदाना वड़ा तैयार हो गए हैं। अब चलिए इसको हम डीप फ्राई करते हैं। तेल मैंने गैस पे चढ़ा दिया था, ये अच्छी तरह गर्म हो गया है। मैं इसमें वड़ा डाल रही हूँ। अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं, एकदम बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इनको मैं निकाल लेती हूँ। साबूदाना वड़ा खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब आप इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए।